Hi, this is Captain Ashwinaya from Powai. Just wanted to talk a few words about Anil Shinde and his work. Fit and finish is really great on my 2008 CRV. He's really done a great job. The fit and finish is really great. I recommend you to visit Orcus. नमस्ते दोस्तों, मैं अनिल शिंदे और चीज में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज हमारे पास आई है 16 साल पुरानी होंडा CRV। इस गाड़ी में हम जेन्युइन इटालियन लेदर की अपोस्टी करने जा रहे हैं। लेदर के कलर का नाम है खाकी, आप यहाँ देख सकते हो। ये 100% जेन्युइन इटालियन लेदर है। लेदर का थिकनेस 1.2 mm है। आप आगे प्रोसेस का वीडियो जरूर देखिए। थैंक यू वेरी मच। आप यहाँ पे गाड़ी देख सकते हो। गाड़ी में पहले से ही जेन्युइन इटालियन लेदर अपोस्टी लगी हुई है, लेकिन सीट कवर्स की कंडीशन बहुत ही खराब है। फोम बिल्कुल ही सैग हो गया है। हम इस गाड़ी में जेन्युइन इटालियन लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील करने वाले हैं। आप सिल्वर कलर की हालत देख सकते हो, ये भी हम रिस्टोर करने जाने वाले हैं। आप डोर पैड भी देख सकते हो। आइए आपको मैं अभी पीछे की सीट दिखाता हूँ। कंडीशन तो बहुत ही खराब है। ये गाड़ी हम जेन्युइन इटालियन लेदर में बनाने वाले हैं, खाकी कलर में। आप आगे प्रोसेस का वीडियो जरूर देखें। थैंक यू वेरी मच। नमस्ते दोस्तों, मैं अनिल शिंदे और चीज में आपका फिर से स्वागत करता हूँ। होंडा CRV हो गई है। इस गाड़ी में हमने सीट कवर अपोस्ट्री, डोर पैड और स्टीयरिंग व्हील बनाया है। आप काम की क्वालिटी देख सकते हो। अगर आपको भी आपके गाड़ी में ऐसा कुछ काम करवाना है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच।